का डर रहता है, तो इसमें सोते वक्त सांस रुकने लगती है। तो सोने से पहले क्या कुछ ऐसा किया जा सकता है कि जो सांस रुकने वाली समस्या है वो ना हो? सोने से पहले एक तो एक्यूप्रेशर करें। ये सारे जो टॉप पॉइंट्स होते हैं हाथों में और दोनों पैरों में, ये पॉइंट दबाने चाहिए। सोने से पहले अनुलोम विलोम करना चाहिए। सोने से पहले नस से सुबह तो अणु तेल का और शाम को बादाम रोग नाक में डाल लो, उससे फिर सांस रुकेगा नहीं। ये मैं अपने पिछले 30-35 वर्षों का अनुभव साझा कर रहा हूँ। और एक बार सुबह तो पसीना बहाना ही है। योगिक जॉगिंग के 2 से लेकर के 10-12 अभ्यास, सूर्य नमस्कार, ये तो अपनी दिनचर्या का हिस्सा बना लें, ये बहुत जरूरी है। तो ऐसे तो ये एक बार ऐसे सुबह अपने आप को पूरा थका लें, या शाम को जिनको सुबह वक्त नहीं मिल पाता तो शाम को थकाएं, बल्कि शाम की थकान और ज़्यादा अच्छी है, फिर उनको पावर नैप की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो योगिक जॉगिंग के कम से कम 2 अभ्यास, दंड बैठक के कम से कम ये 2 अभ्यास, ये तो नियमित रूप से कर ले, बड़ा अच्छा रहता है इससे। और एक ये ऐसे, या फिर ये ऐसे, तो इससे एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास नींद आती है। जो दंड ना लगा सके, भुजंगासन ऐसे, तो नींद तो जबरदस्त आएगी। ऐसे मखाना और पोस्त दाना, इसकी खीर से भी नींद अच्छी आती है। नेहा शर्मा ने तो एयर होस्टेस की सर्विस की हुई है। पायलट्स को पराठे में, सब्जी में भी प्याज नहीं खाने देते। टेस्ट होता उनका, दारू का भी और प्याज का भी। तो प्याज से नींद बहुत अच्छी आती है। तो जिनको नींद कम आती है, आयुर्वेद में सबसे श्रेष्ठ औषधि प्याज को कहा है। दूसरी भांग है। तो भांग तो मत खाना। भांग हम जो है ना खिलाते नहीं, भांग हम पिलाने के बजाय उसको बस्ती दे देते, एनिमा। तो एनिमा का ये विशेष बात मैं ध्यान दिलाना चाहता हूँ। भांग खाने से दिमाग में चढ़ती है और बड़ा उपद्रव कर सकता आदमी, लेकिन जब बस्ती में देते हैं, एनिमा में देते हैं, तो नींद पूरी आती है और दिमाग पर कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। ये बड़ा जोरदार काम है। मैंने मुंह से लेने पर ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर जाती है। जब एनएस से देते हैं बस्ती के रूप में, एनिमा के रूप में, तब वो ब्लड ब्रेन बैरियर को पार नहीं करती। शरीर पर उसका जो नींद पर आती है, वो दिमाग पर थोड़ा जो असर जाना चाहिए, तो मूलाधार से उसका असर जाता है, तो फिर वो दिमाग पर असर नहीं करती। खैर, तो प्याज तो सलाद के रूप में सभी खा ही सकते हैं ना। कच्ची प्याज ज्यादा फायदा करती है सलाद के रूप में ली हुई। थोड़ा उसमें सेंधा नमक, थोड़ा सा नींबू मिला करके लेते हैं, बहुत अच्छी नींद आती है। तो नींद तो अब इतनी चीजों से बहुत अच्छी आ जाएगी। इससे ज्यादा सुलाओगे तो